Dear students, in part 1 of the video, I discussed about insurance intermediaries and contract of agency. In part 2 of the video, we will discuss the procedure for becoming an agent. Suppose you want to act as an agent, then there are certain procedures that you must follow. First, satisfy the prerequisites. Prerequisites kya hoti hai? Koi bhi kaam karne se pehle, there are certain things which must be in your hand. आप देखते हैं बहुत बार जॉब्स के लिए आप फॉर्म्स भरते हैं तो देयर आर सर्टेन प्री रिक्विजिट्स विच मस्ट बी इन योर हैंड व्हाइल यू आर फिलिंग योर फॉर्म. ऐसा नहीं होता कि जब हम फॉर्म भरने बैठ जाते हैं तब उन कागजों के बारे में सोचते हैं. तो देयर आर सर्टेन प्री रिक्वायरमेंट्स प्री डॉक्यूमेंट्स विच मस्ट बी हैंडी विच मस्ट बी देयर ओनली देन यू शुड अप्लाई फॉर बिकमिंग एन एजेंट. तो इसमें सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या है? द पर्सन हु वॉन्ट्स टू एक्ट एन एजेंट मस्ट हैव अटेन द एज ऑफ 18 ईयर्स. Second, that person must have passed 10th exam or 12th exam. अब आपके मन में आएगा मैम 10th का पास करें या 12th का. If the person who wants to act as agent is residing in an area where the population is up to 5000, then that educational qualification is 10th pass. But if he is residing in an area where he wants to act as an agent and the population of that area is more than 5000 as per the last census, तो वो educational qualification उसके लिए क्या है? That person must be 12th pass. Second, submission of application form along with the document. अब आपने देखा कि आपकी जो prerequisites है वो सारी complete है, आपके पास सारे काम है, तो next क्या करेंगे? You will apply for becoming an agent by submitting the required application form to the IRDA. और उसके साथ जरूरी कागज आपको क्या देने होते हैं? आपके एज का प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ एंड एडुकेशनल क्वालिफिकेशन प्रूफ. थर्ड, अब आपने फॉर्म जमा कर दिया है, द नेक्स्ट रिक्वायरमेंट फॉर बिकमिंग एन एजेंट इज द कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग. आप इंश्योरेंस बेचने जा रहे हैं तो ऑब्वियसली इंश्योरेंस का काम आपको पहले से आना होना चाहिए. एंड देयर आर सर्टेन थिंग्स अबाउट इंश्योरेंस दैट यू मस्ट नो इन एडवांस बिफोर बिकमिंग एन एजेंट. तो रिक्वायरमेंट क्या है? इफ यू वांट टू बिकम एन एजेंट तो आपको 50 आवर्स की थ्योरी ट्रेनिंग करनी होती है और 75 आवर्स की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग. वंस यू कंप्लीट दैट ट्रेनिंग यू हैव टू अपीयर फॉर एन एग्जामिनेशन विच इज कंडक्टेड बाय IRDA through different institution. Once you pass that in examination, then the license to become an agent is granted by IRDA. Now I shall discuss the duration of the license. Once you obtain that license shall remain valid for a period of 3 years, after which it should be renewed by paying the requisite fees. And the fees for renewal is as follows. Rupees 125 if the application is made 30 days prior to the date of cessation. मतलब जिस समय आपका license खत्म हो रहा है उससे 30 दिन पहले अगर आप application करते हो तो ये fees क्या है? 125 रुपए. But if you apply for renewal of license between 30 days prior and date of cessation, मतलब आपका license जिस दिन खत्म हो रहा है उस दिन से 30 दिन के बीच में, पहले 30 दिन के बीच में अगर आप अप्लाई करते हो, then this fees is rupees 225 and this fees increases to rupees 875 if the application is made after the date of expiry. If your license expires on 26 February and you make an application after 26 February and up to 1 year later, then this fees is rupees 875. और अगर आप रिन्यूअल के लिए एप्लीकेशन एक साल एक्सपायर होने के बाद देते हो तो देन एप्लीकेशन मे बी रिजेक्टेड बाय द अथॉरिटी, बट इफ योर रीजन इज फाउंड टू बी जेन्युइन देन द अथॉरिटी मे रिन्यू योर लाइसेंस बाय टेकिंग द रिक्विजिट फीस. हियर आई शैल डिस्कस द पेनल्टी फॉर वर्किंग विदाउट द लाइसेंस. इफ एनी पर्सन एक्ट्स एन इंश्योरेंस एजेंट without holding a valid license, मतलब आपके पास लाइसेंस नहीं है, still you are selling the insurance contracts on behalf of insurance company, तो you may be punished with a fine which may extend to rupees 500.
और जो इंश्योरेंस कंपनी आपसे वो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स बिकवा रही है, दैट इंश्योरेंस कंपनी इज ऑल्सो पनिशेबल विद अ फाइन विच मे एक्सटेंड टू ₹1,000. तो आप सबसे सजेशन है कि कभी भी किसी इंश्योरेंस कंपनी का प्रोडक्ट मत बेचना विदाउट होल्डिंग अ वैलिड लाइसेंस. नाउ आई विल डिस्कस दिस सस्पेंशन कैंसिलेशन ऑब्लिक टर्मिनेशन ऑफ लाइसेंस. इसका मतलब क्या है? ऐसा नहीं है कि अगर हमें एक बार लाइसेंस मिल गया तो इट विल रिमेन वैलिड. इफ यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग या इफ यू हैव प्रोवाइडेड एनी अनट्रू इन्फॉर्मेशन व्हाइल यू फिल्ड अप योर एप्लीकेशन फॉर्म, तो आपका वो लाइसेंस कैंसिल भी हो सकता है, सस्पेंड भी हो सकता है, और इवन दैट लाइसेंस कैन बी टर्मिनेटेड बाय द अथॉरिटीज. फॉलोइंग आर द ग्राउंड्स वेयर योर लाइसेंस कैन बी कैंसल्ड बाय द अथॉरिटी. फर्स्ट, if after submitting your application form and even after updating your license the authorities gets to know that the age proof that you submitted along with your application form was false aur aap 18 saal ke nahi hain to aapka license kya hoga? Cancel. Aur uske sath sath it may be possible that you may get imprisonment. If यू हैव नॉट पास द रिक्वायर्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अभी मैंने आपको बताया है अगर आप ऐसे एरिया में रहते हो वेयर द पॉपुलेशन इज अप टू 5,000 एज पर द लास्ट सेंसस, देन दिस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इज 10th पास, अदरवाइज दिस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इज 12th पास. तो अगर आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं थी और फिर भी आपने लाइसेंस ले लिया था, देन योर लाइसेंस मे बी कैंसल्ड बाय द अथॉरिटी. थर्ड, इफ यू बिकम अ मैन ऑफ अनसाउंड माइंड, मतलब इफ यू लॉस द पावर ऑफ अंडरस्टैंडिंग वट इज राइट एंड रॉन्ग. बिकॉज हम सब ने पढ़ा हुआ है द चैप्टर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट द कैपेसिटी ऑफ पर्सन. इफ यू बिकम अ पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड तो यू लूज द कैपेसिटी ऑफ अंडरस्टैंडिंग वट इज राइट एंड रॉन्ग. आपको पता ही नहीं है कि क्या करना है, तो ऑब्वियसली योर लाइसेंस विल बी टर्मिनेटेड और कैंसल्ड बाय द अथॉरिटी. नेक्स्ट, इफ यू कमिट एनी फ्रॉड देन योर लाइसेंस मे बी कैंसल्ड. आपने इंश्योरेंस तो ले लिया इंश्योर्ड से, but you have not submitted that insurance premium to the insurance authority, or you have accepted, or it may be possible that you have collected the insurance premium from the insured in cash aur aap baad mein mana kar de rahe ho, it means you are committing any kind of fraud. Then on an application by that insured, your license may be cancelled by the authority. If you have been convicted by the court for any criminal breach to bhi aapka license cancel ho sakta hai. और अगर आपने पास्ट में कोई ऐसी क्रिमिनल एक्ट की है फॉर विच यू हैव बीन कन्विक्टेड बाय द कोर्ट और उसको 5 साल पूरे हो गए हैं एंड 5 ईयर्स हैव बीन कंप्लीटेड सिंस द इंसेप्शन ऑफ योर सेंटेंस पीरियड, तो आपका लाइसेंस कैंसिल नहीं होगा. लेकिन अगर 5 साल अभी पूरे नहीं हुए हैं आपके सेंटेंस को एंड यू हैव ऑब्टेन्ड अ लाइसेंस, देन योर लाइसेंस मे बी कैंसिल्ड बाय द अथॉरिटी. नेक्स्ट, इफ यू वायलेट द कोड ऑफ कंडक्ट, अभी मैं आपको बताऊंगी कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है. बच्चे, जब भी हम कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हैं या वेन एवर वी ज्वाइन एनी काइंड ऑफ बिजनेस और वेंचर, देर इज अ कोड ऑफ कंडक्ट. कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है? रूल्स रेगुलेशन दैट आर एप्लीकेबल ऑन दैट पर्सन. जब आपने कॉलेज ज्वाइन किया होगा तो एक स्टूडेंट्स के लिए भी कोड ऑफ कंडक्ट होता है. कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब क्या होता है? कुछ रूल्स रेगुलेशन है बाय विच द स्टूडेंट शुड अबाइड. ऐसे हमने भी जब कॉलेज ज्वाइन किया था एज ए टीचर, देयर इज सर्टेन कोड ऑफ कंडक्ट विच इज एप्लीकेबल ऑन द टीचर. इफ यू वायलेट दैट कोड ऑफ कंडक्ट देन वी मे बी पनिश्ड बाय द अथॉरिटी. तो ऐसे अगर एजेंट ने अपना कोड ऑफ कंडक्ट वायलेट किया है देन हिज और हर लाइसेंस मे बी कैंसिल. नेक्स्ट, इफ ही और शी फेल्स टू डिस्चार्ज हिज फंक्शन एज एन इंश्योरेंस एजेंट. इंश्योरेंस एजेंट के अपने कुछ काम होते हैं एंड इफ इंश्योरेंस एजेंट इज नॉट परफॉर्मिंग हिज फंक्शन ऑन ड्यू टाइम एंड विद ड्यू केयर, then his or her license may be cancelled by the authority on any request given by the insurance company. If you are unable to renew your license, so obviously your license is suspended by the authority. And last, if you are declared as insolvent by the court, तो भी क्या होता है? License of agency is cancelled by the IRDA. So these are the circumstances under which a valid license may be suspended or cancelled by the directed authorities. Now I will discuss the code of conduct. अभी मैंने आप सबको बताया है code of conduct क्या होता है. Code of conduct is the specified rules, regulation and work ethics that one needs to follow in a profession. It means if you join any profession, चाहे वो डॉक्टर हो, लॉयर हो, टीचर हो, स्टूडेंट हो,
there is a certain code of conduct which is applicable on all of us that we should follow at our workplace. First, I will discuss the code of conduct which is applicable on the corporate agent. Means this is the code of conduct which is applicable on that corporate entity who has obtained the corporate license in its name. Jis entity ne license liya hai, this is the code of conduct which is applicable on the corporate entity, not on corporate executive. थोड़ी देर बाद मैं आपके साथ द कोड ऑफ कंडक्ट डिस्कस करूंगी विच इज एप्लीकेबल ऑन द कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव हु इज सेलिंग द इंश्योरेंस. एवरी कॉर्पोरेट एजेंट शैल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल एक्ट्स ऑफ ओमिशन एंड कमीशन ऑफ इट्स कॉर्पोरेट इंश्योरेंस एग्जीक्यूटिव. इंश्योरेंस एग्जीक्यूटिव क्या होते हैं बच्चे? बेसिकली दे आर द सैलरीड इंप्लॉयज ऑफ द कॉर्पोरेट एजेंट. जैसे बैंक में से जब आप इंश्योरेंस खरीदते हो तो जो उनके इंप्लॉयज होते हैं दे एक्ट एज कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव फॉर देयर कॉर्पोरेट एजेंट. तो अगर आपने किसी बैंक से कोई इंश्योरेंस प्रोडक्ट खरीदा है, उसके एम्प्लॉय ने आपके साथ कोई फ्रॉड किया है या कोई गलत एक्ट किया, तो आप उस एम्प्लॉय को स्यू करते हो या यू स्यू दैट पर्टिकुलर बैंक या यू स्यू दैट पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन फ्रॉम वेयर यू हैव परचेज दैट इंश्योरेंस? ऑब्वियसली वी स्यू दैट कॉर्पोरेट एजेंट फ्रॉम हुम वी हैव परचेज द इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो उस कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव की सब एक्ट्स के लिए कौन जिम्मेदार होगा? ऑब्वियसली द कॉर्पोरेट एजेंट. तो कॉर्पोरेट एजेंट शैल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द एक्ट्स ऑफ इट्स कॉर्पोरेट इंश्योरेंस एग्जीक्यूटिव एंड द पर्सन जिनको भी उन्होंने अपॉइंट किया है फॉर सेलिंग द इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. एवरी कॉर्पोरेट एजेंट शैल इंश्योर दैट कॉर्पोरेट इंश्योरेंस एग्जीक्यूटिव आर प्रॉपरली ट्रेन्ड स्किल्ड एंड नॉलेजेबल. मतलब जो इंश्योरेंस बेचने जा रहा है ऑन बिहाफ ऑफ कॉर्पोरेट एजेंट, ऑब्वियसली द ट्रेनिंग शुड बी इम्पार्टेड ऑन दैट पर्टिकुलर पर्सन. तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द कॉर्पोरेट एजेंट टू इंश्योर दैट द कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव्स आर प्रॉपरली ट्रेन्ड स्किल्ड एंड नॉलेजेबल इन सेलिंग द इंश्योरेंस प्रोडक्ट. ऐसा ना हो कि कस्टमर के साथ कुछ गलत हो जाए बिकॉज ऑफ द फॉल्ट ऑफ द कॉर्पोरेट एजेंट. उन्होंने ट्रेनिंग नहीं दी है या स्किल नहीं दिया है, नॉलेज नहीं दिए, और उसके बाद भी दे आर सेलिंग द इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स टू द प्रोस्पेक्ट. Every corporate agent shall ensure that corporate insurance executives do not make to the prospect any misrepresentation. मतलब executive कुछ गलत ना करें, ये किसकी जिम्मेदारी है? Corporate agent की. And they should not obtain any personal benefit from the policy holder. मतलब आप policy holder से premium के अलावा अगर कुछ मांगते हो, that will be binding on the corporate agent. Because for all the acts of the corporate executive, corporate agent shall be held responsible. Next, corporate agent shall ensure that no prospect is forced to buy an insurance product. Corporate agent ki kya zimmedari hai? Wo ye check kare ki executive zor zabardasti ke sath prospect ko insurance product nahi bech rahe hain. Every corporate agent shall give adequate pre-sale and post-sale advice to the insured. ऐसा नहीं है कि आपने अगर इंश्योरेंस प्रोडक्ट किसी इंश्योर्ड को बेच दिया तो उसके बाद आपकी जिम्मेदारी खत्म हो जाती है. इवन दो इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोवाइड आफ्टर सेल सर्विस टू द पॉलिसी होल्डर. एवरी इंश्योरेंस एजेंट शैल एक्सटेंड ऑल पॉसिबल हेल्प टू द इंश्योर्ड. इसका मतलब क्या है? जो भी एग्जीक्यूटिव जाते हैं इंश्योरेंस प्रोडक्ट बेचने के लिए पॉलिसी होल्डर के पास, तो उनकी पूरी जिम्मेदारी बनती है टू हेल्प द इंश्योर्ड इन फिलिंग अप द एप्लीकेशन फॉर्म, या उन्हें कोई भी डाउट आता है तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एग्जीक्यूटिव टू क्लियर देयर डाउट्स. वो ये नहीं कह सकते इट इज नॉट आवर ड्यूटी. तो इट मस्ट बी एंश्योर्ड बाय द कॉर्पोरेट एजेंट दैट देयर कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव हेल्प द प्रोस्पेक्ट्स. इट इज द ड्यूटी ऑफ द कॉर्पोरेट एजेंट टू एंश्योर दैट दे गिव ड्यू publicity to the fact that corporate agent does not underwrite the risk in their own name. मतलब क्या है कि जो insurance products बिक रहे हैं that insurance product should be sold in the name of the corporate agent, not in the name of the corporate executive. तो it is the duty of the, ऐसा ना हो कि policy holder आपके executive को premium दे दे और बाद में executive may deny that I have not received any premium, या he may take that policy in his own name. He
is acting an insurance executive, not as an insurance agent. So it is the duty of the corporate agent to ensure that that corporate executive is not acting in his or her own name. Corporate executive shall enter into legal service level agreements with the insurer in which the duties and responsibility of both are defined. मतलब क्या है, जब भी आप अपने अंडर किसी को भी कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव अपॉइंट करते हो, then that appointment should be bounded by a written agreement where the duties of the corporate agent as well as corporate executives is clearly defined. Now I will discuss the code of conduct which is applicable on corporate executives, or it is the code of conduct which is applicable on a corporate on an individual agent. जैसे मैं suppose I am acting as an insurance agent for LIC. मैं किसी corporate agent के अंडर काम नहीं कर रही हूँ, तो this is the code of conduct which will be applicable on me. Even a corporate executive who is working under a corporate agent is bound by this code of conduct. So this is the code of conduct which is applicable on an individual who is selling the insurance product directly to the customer. So this is the person who is coming into the contact with the policy holder directly. So this is the code of conduct applicable on that particular individual who is selling the insurance product to the prospect. First, it is a duty of the agent that he or she will disclose his license certificate to the prospect on demand. इसका मतलब क्या है? अगर prospect मतलब policy holder, the person who is going to buy. अभी क्योंकि that person is not holding the policy, so we cannot call that person as policy holder. Rather that person is prospect, जिसको भी हम बेचने जा रहे हैं. Because that person may accept or may not accept our insurance project contract. तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एजेंट टू डिस्क्लोज हिज लाइसेंस. अगर प्रोस्पेक्ट आपका लाइसेंस मांगता है तो आपका लाइसेंस आपके पास उस समय होना चाहिए एंड यू मस्ट डिस्क्लोज दैट लाइसेंस टू द प्रोस्पेक्ट. द एजेंट शुड डिसेमिनेट द रिक्विजिट इंफॉर्मेशन टू द इंश्योर्ड अबाउट द इंश्योरेंस प्रोडक्ट. मतलब इंश्योरेंस प्रोडक्ट जो आप बेचने जा रहे हो उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपको किसको देनी है? Prospect को. तो it is the code of conduct which is applicable on the person who is selling the insurance. The agent shall disclose the scale of commission in respect of the products he is offering for sale. अगर prospect आपको जो commission या remuneration मिलने वाली है after selling that insurance product पूछता है, तो it is the duty of the agent to disclose that information to the prospect. आप ये मना नहीं कर सकते कि मैं नहीं बता सकता commission कितना मिलेगा या कितना मिला है. So it is the duty of the agent who is selling the insurance product to disclose the commission if it is being asked by the prospect. It is the duty or the code of conduct which is applicable on the individual to indicate the premium. जब आप insurance product बेचने जा रहे हो, the clear information about the premium should be given to the prospect. He or she should explain to the prospect the nature of information required in the proposal form. It is the duty of the agent to help the prospect in filling the application form. और application form भरते हुए जो भी required information उसमें चाहिए, it is the duty of that agent to provide that information to the prospect. He or she should bring to the notice of the insurer any adverse habit or income inconsistency of the prospect. अच्छा, जब आप deal करते हो customer के साथ तो agent को कुछ information पता चल जाती है about the prospect. जैसे अबाउट द बैड हैबिट्स या कुछ हेल्थ इश्यूज है विद द प्रोस्पेक्ट, देन इट इज द ड्यूटी ऑफ दैट एजेंट टू डिस्क्लोज दैट इन्फॉर्मेशन टू द इंश्योरेंस कंपनी. और अगर आप वो इन्फॉर्मेशन हाइड करते हो तो देन यू मे बी सूड बाय इंश्योरेंस कंपनी इन द कोर्ट. आपको पता है कि प्रोस्पेक्ट को कोई हेल्थ इश्यू है एंड दैट प्रोस्पेक्ट हैज ऑलरेडी डिस्क्लोज दैट हेल्थ इश्यूज टू द एजेंट, और हो सकता है अगर वो हेल्थ इश्यू प्रपोजल फॉर्म में बताया जाए तो इंश्योरेंस पॉलिसी कैंसिल हो जाए. अब एजेंट को लगा कि अगर इंश्योरेंस पॉलिसी कैंसिल हो जाती है तो उसके कमीशन का नुकसान होगा, सो ही इज हाइडिंग दैट इंफॉर्मेशन फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी. तो ये क्या कहलाएगा? वॉयलेशन ऑफ द कोड ऑफ कर्व कंडक्ट एंड हिज और हर लाइसेंस मे बी कैंसिल इफ ही और शी इज हाइडिंग एन इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रोस्पेक्ट फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी. ही शुड इन्फॉर्म प्रॉम्प्टली द प्रोस्पेक्ट अबाउट द एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन ऑफ द इंश्योरेंस प्रपोजल. ये किसकी जिम्मेदारी होती है कि आइदर चाहे प्रोजेक्ट एक्सेप्ट हो या रिजेक्ट हो, तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एजेंट टू डिस्क्लोज दैट इन्फॉर्मेशन टू द
prospect. When you are taking proposal form from the insured, जब आप इंश्योरर के पास अपना प्रोडक्ट बेचने जाते हो और उसे प्रपोजल फॉर्म भरवाते हो, तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एजेंट टू कलेक्ट ऑल द रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट फ्रॉम द प्रोस्पेक्ट. प्रोस्पेक्ट को खुद को नहीं पता होता उसके साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एजेंट टू कलेक्ट ऑल द डॉक्यूमेंट्स फ्रॉम द प्रोस्पेक्ट. ही और शी शुड रेंडर नेसेसरी असिस्टेंस टू द पॉलिसी होल्डर. अगर बाद में कोई क्लेम आता है तो इट इज द ड्यूटी ऑफ द एजेंट टू हेल्प द क्लेमेंट और द बेनिफिशियरी व्हाइल सेटिंग अप द क्लेम्स. द एजेंट शुड एडवाइज एवरी इंडिविजुअल पॉलिसी होल्डर टू अफेक्ट नॉमिनेशन. जब भी हम फॉर्म भरते हैं तो हमें बच्चे उसमें नॉमिनेशन का मतलब क्या होता है, वो व्यक्ति जो हमारे बाद इस सम को रिसीव करेगा, तो इसको कैसे भरना है, किसका नाम भर सकते हैं, तो ऑल दैट काइंड ऑफ असिस्टेंस शुड बी गिवन बाय द एजेंट टू द पॉलिसी होल्डर. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अभी भी मैं आप सबको बोल रही हूँ, अपना ध्यान रखना, घर पे रहना.